वो कौन था जो मोहब्बत में आबाद हो गया। हमारी मोहब्बत में जाति सबसे बड़ा फसाद हो गया। चलो सब मिलकर इस मोहब्बत को दाद देते हैं। मुबारक हो एक और लड़का मोहब्बत में बर्बाद हो गया। बहुत शुक्रिया। सुनिएगा कि कुछ मोहब्बत, कुछ नफ़रत, कुछ दर्द का असासा है। कभी मिठास, कभी कड़वाहट, कभी सच से शब्दों को तरासा है। और 2 गज ज़मीन फिर उस पर बिखरा ये खून। आजकल भाई भाई का नहीं पैसे का प्यासा है। सुनिएगा कि न जाने कैसा शब्द मुंह से रानी के निकल गया। जो कुछ दिल में था उसके आसानी से निकल गया। फिर इमारतें, दीवारें, किस्से, महलों तक ने बेवफाई कर दी कि एक राजा का किरदार उसी की कहानी से निकल गया। बहुत बहुत शुक्रिया। सुनिएगा कि कभी रांझा, कभी मजनू तो कभी इख्तियारी बन जाते हैं। कभी दर्द, कभी दवा तो कभी बीमारी बन जाते हैं। ये कैसा हाल है आजकल इस शहर में दीवानों का। गुजरे हुए बादशाह आज भिखारी बन जाते हैं। बहुत शुक्रिया भैया। सुनिएगा कि डर इस बात का है कि वो घर से बाहर है और ऊपर से बचपना उसका किसी की बातों में ना आ जाए। डर इस बात का है कि वो घर से बाहर है, ऊपर से बचपना उसका कि किसी की बातों में ना आ जाए। उसे खोने से ज़्यादा फिक्र इस बात की रहती है, नासमझ है वो किसी के गलत हाथों में ना आ जाए। बहुत शुक्रिया। सुनिएगा कि इस शायर की गज़ल को जब ताल मिलते हैं, तेरे नाम पर लिखे शब्द बाकमाल खिलते हैं। इस शायर की गज़ल को जब ताल मिलते हैं, तेरे नाम पर लिखे शब्द बाकमाल खिलते हैं। और न जाने किस मिट्टी से खुदा ने तुझे बनाया है, तुझे मिलने के बाद हम सबको बेहाल मिलते हैं। बहुत शुक्रिया भैया। सुनिएगा कि उसकी मोहब्बत मुझे हर रोज़ मगरूर करती है। मेरी शराफत है जो मुझे दुनिया से दूर करती है। उसकी मोहब्बत मुझे हर रोज़ मगरूर करती है। मेरी शराफत है जो मुझे दुनिया से दूर करती है। कभी सजाओ जो महफिल तो मुझको बुलाना ज़रूर, मैं बताऊंगा तुम्हें बेवफाई कैसे मशहूर करती है। बहुत बहुत शुक्रिया भैया। सुनिएगा कि हर अपना बदस्तूर बदलता है यहाँ, हर अपना बदस्तूर बदलता है यहाँ। कोई अपना किसी जख्म पर मरहम नहीं करता। और एक बार जिस शख्स का हाथ थाम लूँ मैं एक बार, फिर वो उस हाथ से जहर पिलाए मैं गम नहीं करता। सुनिएगा कि तेरे जाने के बाद हर पल उदास रहता हूँ। मजबूरी तो देख मेरा दर्द मैं किसी से साझा नहीं कर सकता। तेरे जाने के बाद मैं हर पल उदास रहता हूँ। मजबूरी देख मेरी, मैं मेरा दर्द किसी से साझा नहीं कर सकता। मेरी देह मिट जाएगी फिर भी रूह तेरा नाम गुनगुनाएगी। मेरी देह मिट जाने पर भी मेरा रूह तेरा नाम गुनगुनाएगी। मेरे जैसी मोहब्बत और कोई रांझा नहीं कर सकता। एक नज़्म है, लड़कियों के लिए लिखी थी, बहुत पुरानी है। सुनिएगा, एक लड़की की सच्ची मोहब्बत है। सुनिएगा कि किसी गैर के हो गए तुम, मुझ में क्या कमी थी। न जाने किसको ठुकराया तब कहीं तुम्हारी बनी थी। किसी गैर के हो गए तुम, मुझ में क्या कमी थी। न जाने किसको ठुकराया तब कहीं तुम्हारी बनी थी। फिर क्यों मेरे सदक़े में तेरा दीदार नहीं है। किसी और के हो मेरे नसीब में तुम्हारा प्यार नहीं है। पागल थी मैं जो तुम्हारी बातों में आ गई, बेशर्मों की तरह मिलने रातों में आ गई। पर तुम्हारी कही हर बात का मुझे अब ख्याल रहेगा। तुम मेरे ना हो सके इस बात का हमेशा मलाल रहेगा। तुम्हारी शादी में हमारी रुखसती देखूंगी मैं, एक सजी हुई किस्मत और अपनी बदकिस्मती देखूंगी मैं। थोड़ा सा वक्त निकाल कर मुझे अंतिम विदा देना, हो सके तो दोस्त बनाकर अपनी दुल्हन से मिला देना। उसके सर का सदका लेकर उसकी सारी मुसीबतें अपने साथ ले जाऊंगी मैं। चली जाऊंगी बहुत दूर, उसके हाथों में तुम्हारा हाथ दे जाऊंगी मैं। फिर अंत में कहती है कि जब मेरी अर्थी उठे एक बार दुल्हन की तरह सजाना तुम। मैं तुमसे मिलने आऊँगी, मैं तुम्हें एक आवाज़ लगाऊंगी, सबको बिन बताए आना तुम। और हमारी रूह एक साथ दफन होया करेगी, बस मुझे दफनाने से पहले एक बार बाहों में उठाना तुम। बहुत बहुत शुक्रिया भैया। अंतिम